أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون ترجمہ اے ایمان والو صبر کرو اور مقابلے میں مضبوط رہو اور لگے رہو اور ڈرتے رہو اللہ سے تاکہ تم اپنی مراد کو پہنچو. ربط آیات, یہ سورہ آل عمران کی آخری آیت ہے, مسلمانوں کے لیے چند اہم وصیتوں پر مشتمل ہے, گویا پوری سورہ کا خلاصہ ہے. خلاصہ تفسیر, اے ایمان والو تکالیف پر خود صبر کرو اور جب کفار سے مقابلہ ہو تو مقابلے میں صبر کرو اور احتمال مقاتلہ کے وقت مقابلے کے لیے مستعد رہو اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو کہ حدود شرعیہ سے نہ نکلو تاکہ تم پورے کامیاب ہو. آخرت میں لازمی اور ضروری اور بعض اوقات دنیا میں بھی. معارف و مسائل, اس آیت میں تین چیزوں کی وصیت مسلمانوں کو کی گئی ہے, صبر, مصابرہ اور مرابطہ, اور چوتھی چیز تقویٰ ہے جو ان تینوں کے ساتھ لازم ہے. صبر کے لفظی معنی روکنے اور باندھنے کے ہیں. اصطلاح قرآن و سنت میں نفس کو خلاف طبع چیزوں پر جمائے رکھنے کو صبر کہا جاتا ہے, جس کی تین قسمیں ہیں. اول, صبر علی الطاعات, یعنی جن کاموں کو اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے, ان کی پابندی طبیعت پر کتنی بھی شاخ ہو اس پر نفس کو جمائے رکھنا. دوسرے, صبر عنل معاصی, یعنی جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے وہ نفس کے لیے کتنی ہی مرغوب و لذیذ ہوں, نفس کو اس سے روکنا. تیسرے, صبر علی المصائب, یعنی مصیبت و تکلیف پر صبر کرنا, حد سے زائد پریشان نہ ہونا اور سب تکلیف و راحت کو حق تعالیٰ کی طرف سے سمجھ کر نفس کو بے قابو نہ ہونے دینا. مصابرت اسی لفظ صبر سے ماخوذ ہے, اس کے معنی ہے دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہنا. مرابطہ, یہ لفظ رب سے بنا ہے جس کے اصلی معنی باندھنے کے ہیں, ایسی وجہ سے رباط اور مرابط کے معنی گھوڑے باندھنے اور جنگ کی تیاری کے لیے کیے جاتے ہیں. قرآن کریم میں اسی معنی کے لیے آیا ہے ومن رباط الخیل. اصطلاح قرآن و حدیث میں یہ لفظ دو معنی کے استعمال کیا جاتا ہے. اول, اسلامی سرحدوں کی حفاظت, جس کے لیے جنگی گھوڑے اور جنگی سامان کے ساتھ مسلح رہنا لازمی ہے تاکہ دشمن اسلامی سرحد کی طرف رخ کرنے کی جرات نہ کرے. دوسرے, نماز جماعت کی ایسی پابندی کہ ایک نماز کے بعد ہی دوسری نماز کے انتظار میں رہے. یہ دونوں چیزیں اسلام میں بڑی مقبول عبادت ہے جن کے فضائل بے شمار ہیں, ان میں سے چند یہاں لکھے جاتے ہیں. رباط یعنی اسلام سرحد کی حفاظت کا انتظام. اسلامی سرحدوں کی حفاظت کے لیے جنگ کی تیاری کے ساتھ وہاں قیام کرنے کو رباط اور مرابطہ کہا جاتا ہے. اسی دو صورتیں ہیں, ایک تو یہ ہے کسی جنگ کا خطرہ سامنے نہیں, سرحد معمون و محفوظ ہے, مد حفظ ما تقدم کے طور پر اس کی نگرانی کرنا ہے. ایسی حالت میں تو یہ بھی جائز ہے کہ آدمی وہاں اپنے اہل وال کے ساتھ رہنے بسنے لگے اور زمین کی کاش وغیرہ سے اپنا معاش پیدا کرتا رہے. اس حالت میں اگر اس کی اصل نیت حفاظت سرحد کی ہے, رہنا بسنا اور کسب معاش اس کی تابع ہے, تو اس شخص کو بھی رباط فی سبیل اللہ کا ثواب ملے گا, خواہ کبھی جنگ نہ کرنا پڑے. لیکن جس کی اصل نیت حفاظت سرحد نہ ہو,
बल्कि अपना गुजारा ही मकसद हो, ख्वाह इत्तफाकी तौर पर सरहद की हिफाजत की भी नौबत आ जाए, ये शख्स मुराबत फी सबीलल्लाह में नहीं होगा। दूसरी सूरत यह है कि सरहद पर दुश्मन का हमला का ख़तरा है, ऐसी हालत में औरतों बच्चों को वहाँ रखना दुरुस्त नहीं, सिर्फ वो लोग रहें जो दुश्मन का मुकाबला कर सकते हैं। इन दोनों सूरतों में रबात के फ़ज़ाइल बेशुमार हैं। सही बुखारी में हज़रत सहल बिन साद सादी रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के रास्ते में एक दिन कर बाद तमाम दुनिया व माफिया से बेहतर है। और सही मुस्लिम में बरवाज सलमान रज़ियल्लाहु अन्हु ज़िकूर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दिन रात का रुबात एक महीने के मुसलसल रोज़े और तमाम शब इबादत में गुजारने से बेहतर है, और अगर वो इसी हाल में मर गया तो इसका अमल रबात का रोज़ाना सवाब हमेशा के लिए जारी रहेगा और अल्लाह ताला की तरफ से इसका रिज़्क जारी रहेगा और वह शैतान से मामून महफूज रहेगा। और अबू दाऊद ने बरावत फ़ज़ाला बिन उबैद नकल किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर एक मरने वाले का अमल उसकी मौत के साथ ख़त्म हो जाता है बजुद मुराबित के, कि इसका अमल क़यामत तक बढ़ता ही रहता है और कब्र में हिसाब किताब लेने वालों से मामून महफूज रहता है। इन रवायात से मालूम हुआ कि अमल रुबात हर सदक़ा जारिया से भी ज़्यादा अफजल है, क्योंकि सदक़ा जारिया का सवाब तो इसी वक्त तक जारी रहता है जब तक उसके सदक़े किए हुए मकान, ज़मीन या तसानीफ, कुतुब या वक्फ की हुई किताबों वगैरह से लोग फ़ायदा उठाते रहें। जब ये फ़ायदा मुनक़ता हो जाए तो सवाब भी बंद हो जाता है, मगर मराबित फ़ी सबीलिल्लाह का सवाब क़यामत तक मुनक़ता होने वाला नहीं। वजह यह है कि सब मुसलमानों को आमाल सालेह पर कायम रहना जब ही मुमकिन है जबकि वह दुश्मन के हमलों से महफूज हों, तो एक मराबित का अमल तमाम मुसलमानों के आमाल सालेह का सबब बनता है, इसीलिए क़यामत तक इसके अमल रबात का सवाब भी जारी रहेगा। और इसके अलावा वो जितने नेक काम दुनिया में किया करता उनका सवाब भी बग़ैर अमल किए हमेशा जारी रहेगा। जैसा कि इब्न माजा में बसनाद सही हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मनकूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स हालत रुबात में मर जाए तो वो जो कुछ अमल सवाल दुनिया में किया करता था उन सब आमाल का सवाब बराबर जारी रहेगा और इसका रिज़्क भी जारी रहेगा और शैतान से या सवाल कब्र से महफूज रहेगा और क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसको ऐसा मुतमईन उठाएंगे कि महशर का कोई खौफ उस पर न होगा। इस रवायत में जो फ़ज़ाइल मज़कूर हैं इनमें शर्त यह है कि हालत रुबात ही में उसकी मौत आ जाए, मगर बात दूसरी रवायात से मालूम होता है अगर वो ज़िंदा भी अपने अहल वयाल की तरफ लौट गया तो ये सवाब फिर भी जारी रहेगा। हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमानों की कमज़ोर सरहद की हिफाजत इखलास के साथ एक दिन रमज़ान के अलावा दूसरे दिनों में करने का सवाब 100 साल के मुसलसल रोज़ों और शब्बेदारी से अफजल है, और रमज़ान में एक दिन के रुबात अफजल व आला से 1000 साल के सयाम व क़याम से। इसमें इस लफ्ज़ में रावी ने कुछ तर्दुद का इज़हार किया है, फिर फरमाया अगर अल्लाह ताला ने इसको सही सालिम अपने अहल वयाल की तरफ लौटा दिया तो 1000 साल तक इस पर कोई गुनाह न लिखा जाएगा और नेकियां लिखी जाएंगी और इनके अमल रुबात का अज्र क़यामत तक जारी रहेगा। नमाज जमात की पाबंदी, एक नमाज के बाद दूसरे के इंतज़ार में रहना भी रुबात फ़ी सबीलिल्लाह है। अबू सलमा बिन अब्दुल रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें वो चीज़ बताता हूँ जिससे अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे,
और तुम्हारे दर्जात बुलंद करें। वो चीज़ें ये हैं, वजू को मुकम्मल तौर पर करना बावजूद के सर्दी या किसी ज़ख्म दर्द वगैरह के सबब आज़ा वजू का धोना मुश्किल नज़र आता हो, और मस्जिद की तरफ कसरत से जाना और एक नमाज से के बाद दूसरे नमाज का इंतज़ार। फिर फरमाया ज़ालकुम रुबात, यानी यही रुबात फ़ी सबीलिल्लाह है। इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको नकल करने के बाद फरमाया कि इस हदीस की रूह से उम्मीद है कि जो शख्स एक नमाज के बाद दूसरी नमाज के इंतज़ार की पाबंदी करे इसको भी अल्लाह ताला उस सवाब अज़ीम अता फरमाएंगे जो रुबात फ़ी सबीलिल्लाह के लिए अहादीस में मज़कूर हैं। फ़ायदा, इस आयत में अव्वल तो मुसलमानों को सब्र का हुक्म दिया गया जो हर वक्त हर हाल में हर जगह हो सकता है, और इसकी तफसील ऊपर बयान हो चुकी। दूसरा हुक्म मसाबरा का जो कुफार से मुकाबला और मकातला के वक्त होता है। तीसरा हुक्म मराबता का जो कुफार से मुकाबले के एहतमाल और ख़तरा लाहक होने के वक्त होता है। और सबसे आखिर में तकवा का हुक्म है जो इन सब कामों के रूह और कबूलियत आमाल का मदार है। ये मजमुआ तकरीबन तमाम अहकाम शरिया पर हावी है। हक ताला हम सब को इन अहकाम पर अमल करने की तौफीक कामिल अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब्सक्राइब नाउ एंड प्रेस द बेल आइकन, नेवर मिस एन अपडेट।